रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब ठीक होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद आरफ़ और ये मेरा यूट्यूब चैनल पे मेरा फ़र्स्ट व्लॉग है, तो थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो। रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब ठीक होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद आरफ़ और ये मेरा यूट्यूब चैनल पे मेरा फ़र्स्ट व्लॉग है, तो थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो। ये मैं अपने गांव से ही शूट कर रहा हूँ। दोस्तों, ये धान की पनीरी काश्त हो रही है और ये उसके क्यारियाँ बना रहे हैं इससे ट्रैक्टर के साथ ना। तो ये 4 हिस्से, इसमें अलग अलग बीज काश्त किया जाएगा। 1509 और इसके अलावा 1692 ये पनीरी है और काफ़ी गर्मी भी है। फसल का टाइम है आगे, इसलिए आज पनीरी काश्त कर रहे हैं। ज़मीन तैयार हो गई है और अभी इसमें पली वगैरह डालने लगे हैं, तो जिसमें बीज बाद में डालेंगे। तो आज गर्मी भी काफ़ी है, आपको पता है गर्मी में काम करते करते बंदे की तबाही हो जाती है।